बड़ी खबर आपको बताएं, जहां कफ सिरप से बच्चों की मौत के मामले में एनडीटीवी की खबर का असर हुआ है और इस मामले में राजस्थान सरकार ने बड़ी कार्रवाई की है। खांसी की सिरप सप्लाई करने वाली कंपनी पर एक्शन हुआ है। कायसन फार्मा की सभी 19 दवाइयों पर रोक लगा दी गई है। 19 दवाओं के वितरण पर अगले आदेश तक रोक लगाई गई है। साथ ही कई अन्य कंपनियों की दवाइयों के वितरण पर भी रोक लगाई गई है। साथ ही आपको बता दें कि डेक्स्ट्रोमेथोप्रोन युक्त दवाइयों पर रोक लगाई गई है। ड्रग्स कंट्रोलर राजाराम शर्मा को निलंबित किया गया। मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा ने जांच और कार्रवाई के निर्देश दिए गए और जांच के लिए विशेषज्ञ समिति गठित की जाएगी।